Morning, my dear students. How are you all? I hope you are fine. Today will be start. Let's practice. Match the following. A hot pot. तो हमें इसे मैच करना है, जो सेंटेंस हमारे दिए गए हैं विथ पिक्चर के साथ. ओके. अ हॉट पॉट. हॉट पॉट हमारा ये है, यानी कि गर्म है पॉट, तो इसे हम मैच करेंगे. अ डॉग ऑन अ कॉट. डॉग कहाँ है? पॉट के ऊपर, तो हमें यानी चारपाई है, चारपाई के ऊपर है डॉग. अ रॉड इन अ पॉट. रॉड पॉट के अंदर है. इन मीन्स अंदर, ऑन मीन्स ऊपर, तो इसको हम इससे मैच कर देते हैं. ओके. अ डॉग ऑन अ लॉग. डॉग कहाँ है? लॉग यानी लकड़ी के टुकड़े के ऊपर, तो इसे हम तो मैच करते हैं. ओके. अ डॉग हैज अ टॉप. डॉग के पास क्या है? टॉप यानी लट्टू है. मैच करते हैं. अब बॉब सॉक. बॉब क्या है? यानी शौक से दुखी है. अ डॉट ऑन अ कॉट. तो ये है हमारा डॉट एंड कॉट. ओके स्टूडेंट्स, ऐसे आपको भी अपनी बुक में मैच करके मेरे पास सेंड करना है. थैंक यू. हैव अ गुड डे.